नाम पर अपन गणेश प्रसाद गिरी। गणेश प्रसाद गिरी। कहाँ गौवा हो? खैरा की मठिया। खैरा की मठिया। ये कहाँ बा? नगरा के पास में गोठाई की। अच्छा अच्छा। अपन का नाम पर देवमती गिरी। देवमती गिरी। अच्छा, ये कवना खुशी में है पूजा चढ़ला हो? खांसी हमार ठीक हो गइल बा। खांसी कितना दिन से रहल? हमार तो बचपने से रहल। बचपने से खांसी रहल? हाँ। ना हो गिरी जी? हाँ, हमसे तो जब से बियाह भइल तब से इनका कितना दिन हो गए तहरा संगे? हमारे संगे हो गई 27 बरिस। 27 बरिस। 27 वर्ष है बच्चे से रहल खांसी। तो कहाँ कहाँ इलाज भर रहा? पुनो देखावनी, नगरा देखावनी। कहवा? नगरा और बलिया और पुन्ना। पुन्ना। हाँ। तब वो निक ना भइल। अच्छा, ये जे काली माई की हैलू तो खाली नाव डाला नहीं बस। नाव डाला नहीं जाके हमार खांसी ठीक हो जाए। हमार खांसी ठीक हो जाओ, चुनरी करा दे। अच्छा, ये मनौती मान लो। हाँ। आ धूप किन के चिट्ठी देले रहलू? हाँ, चिट्ठी दिला नहीं, धूप दिला नहीं। अच्छा, ऐसा निकल और कहू कुछ हॉल ना निक हो गई तरह? तब से ठीक बनी। कितना दिन निक हो गया? हो गई 5 वर्ष ले हो गए आवत ना नहीं पुना रहनी। 5 वर्ष हो गई। ये मेरा वीडियो बनाओ तरु 5 वर्ष के बाद पुना रहत रहलो। चला कहीं रह आजाद रहलो एकदम, जहाँ रहलो आबाद रहलो। सब माता जी के लीला है। तनी काली माई के जय बोला जाता। काली माई की जय। का नौआ बतावल गोल है? गणेश प्रसाद गिरी। अपन देवमती गिरी। देवमती गिरी। आज कौ तारीख हो? 13 तारीख। 13/11/2021। 5 वर्ष के बाद ही गिरी जी के वीडियो बनत है। जय माता जी।